दोस्तों जय श्री राम। मैं ओम पंडित शिखा मिश्रा का बेटा मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। मैं आज व्लॉग कर रहा हूं और मैं आज आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे हमारी मम्मी काम करते करते सो गई हैं और काफ़ी थक चुकी हैं। तो आप लोग जैसा कि देख सकते हैं कि हमारी माता जी काफ़ी काम करते थक गई हैं और वो काफ़ी सिलाई कर रही थी और सिलाई करते करते थक के सो गई हैं। और मम्मी को बहुत सारा काम होता है कि सिलाई करना है और काफ़ी हमें कहीं फंक्शन में भी जाना है तो वहाँ पे काफ़ी सारा काम करना है। तो मम्मी आप देख सकते हैं कि कैसे काम करते करते थक के सो गई हैं। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि किस किस के घर में ऐसा होता है। और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सब जगह सब कुछ फैला हुआ है। ये देखिए, आप लोग एक बार देख लीजिए, यहाँ पे ये फैला हुआ है, ये सिलाई मशीन पड़ी हुई है, यहाँ पे हर जगह सब कुछ फैला हुआ है और मम्मी काम करते करते थक के सो गई हैं। तो मैं यहीं पे अपना व्लॉग ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद। और आप सभी लोग कमेंट करके बताना कि किस किस के घर में ऐसा होता है। और चलिए मैं जगाता हूँ मम्मी जी को। तो दोस्तों चलिए मैं उठाता हूँ मम्मी जी को, क्योंकि वो सो रही हैं और मेरे ट्यूशन जाने का भी टाइम हो चुका है। मम्मी जी, मम्मी उठो, मेरे ट्यूशन जाने का टाइम हो गया है और मेरे को जाना है। और आप अपने व्लॉग में कुछ बोलो। हाँ, और तो दोस्तों आप हमारे ब्लॉग में बने रहिए और जैसे कि आपको फिर आगे के ब्लॉग में मम्मी दिखाएंगी कि वो कैसे काम समेटती हैं। तो चलो मम्मी, मैं चलता हूँ ट्यूशन, बाय। लड़का ने उठाया, बहुत काम पड़ा हुआ है, इसीलिए मतलब सो गए थे। काम करते करते नींद आ गई, फिर मैं सो गई। अभी लड़का को जाना था ट्यूशन तो उसने उठाया, मैंने सोचा चलो। और बताओ कैसे हो आप लोग? मेरे तरफ से सभी को जय श्री राम है, राधे राधे। मेरी शक्ल एकदम ख़राब सी लग रही होगी। आप सो के उठे हैं, अब चल रहे हैं। मैं रखूँगी छोले उबलने को। आप लोग बने रहिए हमारे ब्लॉग में और बताना कैसे हैं। सभी लोग कमेंट करना। मैं सो रही थी, उसको क्या दिमाग पड़ा, उसने ब्लॉग बनाना शुरू कर दिया। अब जाते वक्त बोला मम्मी लो थोड़ा अपना ब्लॉग बना लो, मतलब ब्लॉग में बोल दो। अब फिर मैंने तो कहा चलो मैं भी थोड़ा सा बोल देती हूँ, आप लोगों के पास आ जाती हूँ, मेरा चेहरा भी आ जाता है। आप लोग प्लीज़ लेकिन कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलना कि कैसा लगा। ओम पंडित ने आज बोला था पहली बार ब्लॉग में। और आप लोग प्यार और दुलार ज़रूर देना कमेंट बॉक्स में लिख के। आप लोग ज़रूर देखना, वीडियो को पूरा देख के ही वॉच करना। चलते हैं, अब रखेंगे मैं छोले, ठीक है? आप लोग बने रहिए। और छोले पता है मैं इसमें उबालती हूँ। ये रही मेरी केतली और मैं इसी में रख देती हूँ बनने के लिए। किस किस के यहाँ ये केतली है, आराम से रख देती हूँ। और नहीं तो मुझे पंखा बंद करके फिर चलाना पड़ता है गैस। और हो रही गर्मी। वैसे मौसम इस समय बड़ा सुहाना हो रहा है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बारिश भी थोड़ा हल्की फुल्की हुई है। देखते हैं चल के कि बारिश कैसे। हाँ, बूंदाबांदी सी हो रही है थोड़ा थोड़ा सा। हाँ देख लो आप, जैसे देख मतलब ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत हो रही है, ठीक है? अब आप लोग को यहीं तक मैं अपना ब्लॉग दिखा पाऊँगी, उसके बाद रखती हूँ। जय श्री राम। बिल्कुल वीडियो को पूरा देखना और भरपूर प्यार सपोर्ट ज़रूर देना, ठीक है? धन्यवाद। जय श्री राम।